जब छोटी थी बहुत ज्यादा बोलती थी तो माँ झिड़कती कहती चुप रहो बच्चे ज्यादा नहीं बोलते। थोड़ी बड़ी हुई तो बाप ने फटकार लगाई कहा कि चुप रहो तुम बड़ी हो रही हो। थोड़ी जवान हुई तो भाइयों ने डांटा कहा कि चुप रहो तुम्हें दूसरों के घर जाना है। शादी होकर ससुराल गई जब कुछ बोलने लगी तो सास ने कहा चुप रहो ये तुम्हारा मायका नहीं है। घर गृहस्थी संभाली किसी बात पर बोलने लगी तो पति ने गुर्राया कहा कि चुप रहो तुम औरत होकर जबान चलाती हो। नौकरी पर गई सही बात बोलने पर बॉस ने कहा चुप रहो तुम्हें काम करना है। थोड़ी उम्र ढली अब कुछ बोली तो बच्चों ने कहा चुप रहो तुम्हें इन बातों से क्या लेना। जब बूढ़ी हुई कुछ बोलने लगी तो सब ने कहा चुप रहो तुम्हें आराम की जरूरत है। इस चुप्पी के पीछे बहुत कुछ दबा पड़ा रह गया। उन्हें खोलना चाहती हूँ कुछ बोलना चाहती हूँ पर मौत सामने खड़ी थी उसने भी कहा चुप रहो तुम्हारा वक्त आ गया है और मैं चुपचाप हो गई।